like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू योर ब्रदर्स चैनल दिवेंद्र व्लॉग्स। और आज है मेरा 22nd बर्थडे, जो मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। आई डोंट नो भाई, छोड़ो ये सब बातें हम बाद में करेंगे। रास्ते में 12 बज गए। दोस्त लोग जो माने जाते हैं लेट होने के लिए, वो बहुत लेट है और उनके चक्कर में हम और लेट हो गए हैं। तो हम लोग नेक्स्ट मिलते हैं रोड पे, क्योंकि हम लोग सच्ची बहुत लेट हो चुके हैं। लेट्स गो। हेलो गाइस, दिस इज प्रशांत दिवेंद्र गुप्ता। क्या बोलता है? कुछ भी बोलता है। व्हाट मैन? दिवेंद्र था भाई, 2.5 घंटे लेट करते हैं ये लोग। 2.5 घंटा? हाँ, 2.5 घंटा। 5 मिनट लेट पूछा तो हमें भी चाहिए भाई। भूख तो लगी। सुबह से साला अभी नींद से उठा है, खाए नहीं है। नींद से तो हम सुबह ही उठे थे। सुबह 9 बजे बेड पे 8 बजे। अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं, इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. हम लोग का जो डेस्टिनेशन है वो हम लोग जा रहे हैं मिरिक। हम लोग का प्लान था दार्जिलिंग जाने का, पर हम लोग दार्जिलिंग अभी नहीं जा पा रहे क्योंकि वैसे हम बहुत लेट हो गए हैं। तो उसी कारण अभी जो नेक्स्ट डेस्टिनेशन हमने मिरिक का सोचा, इस साइड अपना। मेरी हालत बहुत बुरी है, आई गेस का सच्ची बहुत बुरा लग रहा हूँ। तो एक काम करते हैं, मिरिक पहुँच के ही आपसे मिलते हैं। और ये देखो क्या चल रहा है, फोटोग्राफी चल रहा है। देखना राहुल, गिरना मत भाई। आप लोग देख ही सकते हैं, इतना फुहारा है। गाइस आप लोग देख ही सकते हैं, इतना फॉगी वेदर है। क्या ही फॉग है गाइस, बहुत मजा आ रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। क्या लबे सीरी सा लग रहा है, दिल गार्डन तो। चलाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, पर कोई नहीं है, चला लेगा। इसका एक्सपीरियंस है। देखिए गाइस, देखिए वेदर, देखिए गाइस क्या वेदर है। जुम्मेश्वरी वेदर, जुम्मेश्वरी। अगर पहाड़ में आना हो तो ऐसा वेदर में आओ। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। मजा आएगा, पहाड़ का फील ले पाओगे आप। देखिए गाइस, लग रहा है कि अभी सुबह हो रहा है, 5-6 बज रहा है, पर ऐसा है नहीं। अभी दोपहर हो रहा है, 4 बज रहा है। वाओ, ब्यूटीफुल। क्या ही वेदर है। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। दिव्यांदु, Just make you cry, and I don't wanna fight with you. I
away so you won't see. Cause the pain is in my eyes. Feels like I could break it any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints that are hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I know. तो हम लोग आ गए यहाँ पे देसी जुगाड़, क्योंकि 4 हेलमेट है और सबका डिक्की में ये रहा, ये लेना, ये ले। ओ हाँ चाबी, भाई मैं तो चाबी निकालना भूल गया था। जो भी हो, हम लोग आए यहाँ पे मिरिक लेक। पता नहीं यहाँ पे क्या कंस्ट्रक्शन हो रहा है। पहले ये पूरा ओपन ही था, इतना कंस्ट्रक्शन कुछ था नहीं, बहुत पहले का बात है। मैंने तो तभी बोला ना इधर खा सकते हैं। खाएगा इधर तो खाएगा तो बोल पे चल ऊपर चल। चलो कितना का चूना लगाना है भाई? कुछ 1-8 लाख का तो लगेगा इतना। 1-8 लाख भाई, 400 सब्सक्राइबर्स पूरा नहीं हुआ है। 1-8 लाख पर सही जगह मिल गया ना चार्जन का। 1 2 3 4 और ये व्यू साथ में बाजू में। मैंने अपना फ़ोन मैंने अपना फ़ोन वहाँ पे चार्जिंग में दिया है और हम लोग फट से खाना वाना पेल लेते हैं। खाना पेल के हम लोग मिलते हैं, जल्दी से फिनिश कर देते हैं। और आईफोन से ब्लॉक करना इसलिए इतना शेक कर रहा हूँ, मज़ा आता है। चलो कोई नहीं। बात ये है कि मजा अरे नहीं बात ये है कि भाई खाना बहुत टेस्टी है, इसने तो खत्म कर दिया। बढ़िया चीज़ तो बढ़िया है। इसने तो खत्म कर दिया। और एक हार है, इतना में हम लोग का मन नहीं भरा। मन मतलब पेट नहीं भरा, क्योंकि हम लोग को बहुत ज़्यादा भूख लगा था। और अभी वापस हमने फिर ऑर्डर दिया क्योंकि भूख मिट गया। सॉरी भूख नहीं मिटा, पर खाना खत्म हो गया। और आप लोग ये टाइम लैप्स एंजॉय करो। I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you, I would rather lie to you. I promise, now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you, I would rather lie to you. I would rather lie, I would rather lie. I don't wanna fight, I would rather lie to you. कर लिया है और यहाँ पे बाइक की तरह मस्त वेदर हो रहा है। शाम टाइप हो रहा है, पर उतना ज़्यादा बज नहीं है। टाइम कितना हो रहा है पीयूष वैसे? मतलब जो भी हो, विशाल और राहुल गए अपना वॉशरूम करने। हम लोग यहाँ पे खड़े हैं। 4:14 4 बज गए भाई, 4 बज गया बस। इतना ही है, निकल जाएंगे 5 साढ़े 5 तक निकल जाएंगे यहाँ से। और बहुत अच्छा लग रहा है, ठंड भी। अरे भैया क्या बोल रहे? बहुत फ्रेंडली डॉग है। भाई स्माइल कर रहा है, ये स्माइल कर रही है। अरे चलेगा मेरे साथ घर? इसको अडॉप्ट कर लेंगे। मेरे घर चलेगा? कितना फ्लफी है ये। हाँ भाई, खाने में क्या स्पॉन्ज खाता है क्या? यू फ्लफी गाय, यू फ्लफी गाय। भाई फॉरेनर लग रहा है ये तो। देख रहा है इसको चीक्स देखना भाई। इसके लिए रिश्ता भेजो, फीमेल लॉगिस, इसके लिए रिश्ता भेजो कोई। काट रहा है। आओ रास्ता दिखा दे, आ जाओ बाबू। स्नोइंग। আরে ভাই বিশাল, আমাদের বাড়িতে এগুলা থাকলে কোন ব্রিড রে ভালটা? नहीं अगर हम लोग के घर में ये आ जाएगा ना, फिर पेडिग्री हम लोग का खाना पड़ेगा। अरे तो बात कर ब्रो। मेरी मम्मी तो बोलेगी कि देख तेरे से अच्छा लड़का आ गया मेरे पास।
सारी उम्र में जो कर जा पड़े। हम लोग खेलते रहे डॉगी के साथ और बोटिंग ही बंद हो गया। चलो कोई बात नहीं, चलो आइए, उधर चलते हैं। आपको अभी फॉरेस्ट लेके चलते हैं। उधर बंद है, अरे वो खुला है, बोटिंग बंद है। I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie. Call me all night long, try to give you hints and a hard to see, right on the line, no, losing it on you's the last thing I If I'm honest, I'll just make you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Round 2. हैप्पी बर्थडे। थैंक यू। सेम टू किसी का यू। उधार नहीं रखते, सेम टू यू बोलना। हाँ ठीक है, लो हैप्पी बर्थडे। हाँ शाबाश राहुल, हैप्पी बर्थडे राहुल। सेम टू यू, किसी का उधार नहीं रखते। किसी का सेम टू यू ऑल्सो, सब्सक्राइबर्स सबका बर्थडे। किसी का सामने रखते भाई, आगे मत जाना, गिर जाएगा। ओ तुम लोग को एक चीज पता है, मेरा बर्थडे का दिन वैलेंटाइन वीक एंड होता है। कौन सा डे से? ब्रेकअप डे। ओ भाई क्या ही टाइम पे है। এটা ব্লগ এ দিস, হ্যাঁ ये ब्लॉग में जरूर दे। मेरे को लग ही रहा है कि आज मेरा ब्रेकअप होने वाला है। सही में तो तेरा? हाँ मेरा। लो भाई ठीक है भाई, विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। भाई इतना ठंडी है, पूछ के कौन खाएगा रे? जिसको खाना है वो ठीक पहन लेगा। अरे हमको हमारे लाइफ के पर्सन मिल गया। आवर काइंड ऑफ ब्राउन हेयर कलर, आवर काइंड ऑफ पर्सन पीपल। हाँ बाबू क्या चाहिए बाबू तुमको? देखो बिस्किट नहीं मिलता, पुचका खाता है क्या? पुचका मिल रहा है, बिस्किट नहीं है। झाल ठीक है। फ्री सब्सक्रिप्शन लेकर उसमें निगाह होने का, प्रीमियम निगाह। ब्रो इज अफ्रीकन जमैकन। ब्रो साउथ इंडियन। हाउ यू डूइंग ब्रो? भाई जेड ब्लैक कलर प्रीमियम निगाह। निगे बच्चे निगे ओ कोड़ी के निगाह मार द निगो मार। ब्रो सेल्फी टाइम। सेल्फी टाइम। क्या काट रहा था ये? इधर आजा। हाय थैंक यू सो मच। बस हमें निकलने का टाइम हो गया। ये मेरा किस्मत इतना अच्छा है, ये मैंने बर्फनामा ऑर्डर किया था, ये कल आने का बात था 22 तारीख को, ये आज ही आ गया। और आज ही फिर हम लोग का एक प्यारा सा सुंदर सा राइड भी हो गया। तो ये पहनते हेलमेट पहनते फिर निकलते हैं। क्या बाय बाय करते इस प्लेस को। गाइस आप लोग बाय बाय कर दीजिए। अगर आप लोग ऐसे ही बने रहे तो एक दिन मोटो ब्लॉग का सेटअप भी जरूर होगा हमारे साथ, और मैं आप लोग को और अच्छा व्यू दिखाऊंगा। अच्छा हाँ, जो हम लोग होटल में खाए थे ये है जिनलैब होटल रेस्टोरेंट एंड जिनलैब होटल एंड रेस्टोरेंट। गाइस बहुत अच्छा खाना है यहाँ का, आप लोग ट्राई कर सकते हो, बहुत रीजनेबल। वो सामने वाली लड़की भी सुंदर है। गाइस मैंने सोचा था ब्लॉग और कंटिन्यू करेंगे, अगर नहीं कर रहा हूँ, हम लोग ये ब्लॉग इधर ही एंड कर रहे हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। ओ हाँ, गोवा सीरीज चल रहा है, उसके बीच में ये आ रहा है, वेरी सॉरी।
मिलते हैं आपको गोवा सीरीज के 3rd एपिसोड में, बने रहिए मेरे साथ। और अभी हम लोग निकल रहे हैं। टाटा, सी यू, डू सब्सक्राइब। इधर आप लाइक शेयर डू सब्सक्राइब, लाइक कमेंट शेयर। सबका इंस्टाग्राम, सबका लाइक कमेंट एंड शेयर कर दो गाइस। देयर वी गो। एंड यस, कमेंट में बताना कि कैसा लगा। बंद भी कर दे चुप। I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would